पोल पे अंदर की जो सरकार का ऑर्डर है कि जो भी कोई घासचराई ज़मीन या सरकारी ज़मीन स्टेट लैंड लोगों के नाजायज़ कब्ज़े में होगा उसको निकालना है। और हमारी टीम लगी हुई है सारे सब डिवीज़न में। अभी तहसील चित्रागांव में काम हो रहा है। ये पूरा जो भी सरकार का हुक्म होगा उसके मुताबिक हो जाएगा। इसमें जो भी होगा जिसके पास भी होगा चाहे सरकारी होगा या घासचराई ज़मीन होगा वो इलीगल एनक्रोचमेंट से निकाल दिया जाएगा। सर अभी तक कितने ट्रेक्टर ज़मीन हुई है यहाँ पे? 44 कनाल की थी। अभी आज 44 कनाल निकालने का प्रोग्राम है यहाँ पे। अभी तक कितना हो गया? ऑलमोस्ट हो गया 44 कनाल हो जाएंगे।